अदरक का रस निकाल लीजिए, उसको हल्का गर्म करके थोड़ा शहद मिला के सुबह खाली पेट, दोपहर और शाम को 1 चम्मच करके पी लीजिए। 2. अदरक के रस के साथ तुलसी का रस मिला लीजिए और हल्का गर्म करके शहद या गुड़ मिला के सुबह खाली पेट, दोपहर और शाम को 1 चम्मच करके ले लीजिए। 3. 1 ग्लास देशी गाय के दूध में चौथाई चम्मच हल्दी मिला के उसको कुछ देर उबाल के रात को सोते समय लेना है। अगर दूध उपलब्ध नहीं है तो पानी में भी ले सकते हैं। अगर आपको कांची हल्दी मिल जाए तो और भी अच्छा है। छोटे टुकड़े करके दूध में उबाल सकते हैं।